नमस्कार, मैं डॉक्टर रत्नेश। आपका स्वागत है आपके अपने होम्योपैथी चैनल वेटनरी होम्योपैथी पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पशु के खांसी कफ कोल्ड की समस्या में बहुत ही अच्छा लाभ करने वाली बेहद इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये ठंडी हवा के कारण खांसी हुई हो, सूखी खांसी हो, गले में चुभन सी हो, गले से कफ भी निकलता हो और सांस लेने में तकलीफ भी हो, तो होम्योपैथिक मेडिसिन फास्फोरस बहुत ही अच्छा काम करता है। इस दवा का प्रयोग 200 पोटेंसी में फास्फोरस 200 बड़े पशुओं खासकर गाय भैंस में 5 से 10 बूंद की मात्रा में दिन में 2 बार सुबह शाम स्थिति और आवश्यकता अनुसार 3 से 5 दिन 7 दिन तक के प्रयोग से पशु के खांसी कफ कोल्ड की समस्या उपरोक्त लक्षणों में बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। ये दवा होम्योपैथिक मेडिसिन फास्फोरस होम्योपैथिक चिकित्सक होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर 30 ml के पैक में लगभग 100 रुपए की कीमत में आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों, ये था पशु के खांसी कफ कोल्ड की समस्या में बहुत ही अच्छा लाभ करने वाली बेहद इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन फास्फोरस। दोस्तों, आशा है वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।